नमस्कार, आदाब, सलाम सभी भाइयों, बहनों और प्यारे दोस्तों। ये जो वीडियो देख रहा है ना, ये जो वीडियो चल रहा है दोस्तों, ये वीडियो ऐसे नहीं चल रहा है। इसकी एक प्रॉब्लम है, इसका एक बीमार है दोस्तों। मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये C35 है, रियलमी का है। इसका पत्ता जो है मैंने चेकिंग किया है, ये पूरा का पूरा ठीक है। इसका पावर सप्लाई इधर आ रहा है, मतलब चार्जिंग भी हो रहा है। आपको दिखा रहा हूँ कि चार्जिंग हो रहा है, फ़ोन जा रहा है, गूगल काम कर रहा है। लेकिन स्पीकर जो है वो मैंने चेंज किया है, इसका भी साउंड क्वालिटी अच्छा था। लेकिन इसका साउंड सिस्टम में कस्टमर ने कहीं भी सिस्टम का साउंड ऑफ कर दिया। अभी देखिए, ये देखिए, अभी उसका साउंड का पूरा साउंड है, ये देख लीजिए। इसका साइलेंट मोड में तो है ही नहीं। अभी क्या है, उसका प्रॉब्लम क्या है, ये देख लीजिए। मैंने साउंड दे दिया है, हाँ, ये देख लीजिए। इसमें फुल साउंड है, ये देख लीजिए, साउंड है इसमें, ऑडियो का साउंड है, ये देखिए पूरा का पूरा साउंड है। लेकिन इसका सिस्टम साउंड ऑफ है दोस्तों। इसका सिस्टम साउंड आपका मतलब साउंड टोटली बंद हो गया ना। तो आपको क्या करना क्या है दोस्तों, करना ये है कि इसका सिस्टम का जो साउंड होता है वो ऑन करना है दोस्तों। इसका एक सिस्टम का साउंड होता है, वो सिस्टम साउंड ऑफ हो गया है। लेकिन अभी गूगल काम कर रहा है, देखिए मैंने गूगल चेक कर रहा हूँ। हेलो गूगल, ये देखिए आ गया है। मतलब अभी ये देखिए यूट्यूब शॉर्ट वीडियो, ये देखिए यूट्यूब शॉर्ट वीडियो आ गया है। मतलब अभी ये पूरा का पूरा है, देखिए यूट्यूब शॉर्ट वीडियो। इसका माइक भी ठीक है, इसका कनेक्टर भी ठीक है, लेकिन इसका जो साउंड है, जो गाना बजने के बाद साउंड आता है ना, वो बंद हो गया है। मैंने वो पूरा चेक किया है, किधर भी चेक किया है, लेकिन इसका यूट्यूब में जिन लोगों ने वीडियो दिया गया है, लेकिन दोस्तों ऐसा वीडियो दिया कि वो साउंड कैसे कमती करो, कैसे ज़्यादा। अरे भाई, तुम लोग ऐसा वीडियो बनाओ ना जो लोगों का जो हेल्पफुल हो, जो लोगों का कुछ काम आए। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना है, अंत तक देखना है कि इसका साउंड कैसे लाए। C35 रियलमी का यही प्रॉब्लम है। अभी फुल साउंड है लेकिन वो कम नहीं कर रहा है। लेकिन इसका सोल्यूशन यही है कि इसका सिस्टम का जितना साउंड है वो पूरा खत्म हो चुका है। लेकिन जितना यूट्यूब में चार्ज करो, लेकिन इसका सोल्यूशन ये नहीं दिखा रहा है। उन लोगों ने आपका जो टाइम है वो खत्म कर रहा है, लेकिन उसका पूरा सोल्यूशन नहीं दे रहा है। इसका जितना भी प्रॉब्लम है, उसका सिस्टम का साउंड बंद हो गया। अभी पूरा का पूरा साउंड है लेकिन ये नहीं चल रहा है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि अभी फुल साउंड है लेकिन यूट्यूब में काम नहीं कर रहा है। उसका कहीं भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये काम नहीं कर रहा है। उसका एक ही, वो लोगों का जो बीमार होता है ना, ऐसा ही सेम क्वालिटी का बीमार है, लेकिन इसका दिखाई नहीं दे रहा है। देखिए साउंड नहीं आ रहा है आपको, देखिए कोई भी साउंड नहीं, लेकिन अभी फुल साउंड है। आपको अंदर में जाके भी दिखाऊंगी, ये देखिए अभी पूरा का पूरा साउंड का है। वो सिस्टम का बीमार है ये देखिए अभी साउंड है पूरा। अंदर में जाइए, वो भी चेक कीजिए, देखिए अभी गाना चल रहा है ऊपर, ये देखिए। आपको सिस्टम रिंगटोन में जाके भी सुनाता हूँ, जो सिस्टम का साउंड होता है वो देखना है, वो भी बंद है। पूरा का पूरा सिस्टम अभी खत्म है, ये देखना है। तो उसको कैसे सही किया जाए, मैं आपको ये पूरा वीडियो के नीचे दिखाता हूँ। आपको पूरा वीडियो सिंक करना है लास्ट तक। ये देखिए पूरा का पूरा साउंड ऑन है, कहीं भी ऑफ नहीं है, पूरा साउंड ऑफ है। ये रिंगटोन बजा के दिखता, ये देखिए नहीं बज रहा है, कुछ काम ही नहीं कर रहा है। तो दोस्तों इसका वीडियो के लास्ट तक देखना है, तो मैं आपको दिखाऊंगी कि इसका सिस्टम का साउंड कहाँ से मिलेगा आपको। तो आपको जाना है, किधर जाना है, नीचे जाना है, पूरा नीचे जाना है। नीचे आके सिस्टम में जाना है। सिस्टम में जाके आपको ये देखिए हार्ड डिस्क का ऑप्शन आता है, एसरिंग ऑल डाटा आता है। आप इससे ऑल डाटा करने के बाद भी आप सिस्टम का एक ऑप्शन आता है, ये देखिए ये भी कर सकता है। ये पूरा का पूरा जितना है सिस्टम का, पूरा का पूरा आप रीसेट कर दीजिए। रीसेट करने के बाद एडिशनल सेटिंग किधर है आप उधर ढूंढिए, नहीं तो वर्जन किधर है वो ढूंढिए। इधर नहीं है, एडिशनल सेटिंग में जाइए आप, ये देखिए इसमें भी मिलेगा, इसमें भी नहीं है। इसमें देखिए, ये देखिए वर्जन है, इसमें आपको मिलेगा, ये वर्जन है, इसमें आपको मिलेगा 1 2 3 4 5। ये डेवलपर ऑन हो गया, आपको नीचे जाना है, अभी बैक आना है। आपको डेवलपर मिल गया है, किधर भी आपको ढूंढना है, अभी देखना है। ये देखिए डेवलपर आ गया है। अब अपना मर्जी से यहाँ आप कंट्रोल कर सकता है इसके अंदर जाके। ये देखिए ये जितना भी साउंड क्वालिटी का ऑप्शन है इधर मिलेगा आपको, पहले से नहीं मिलेगा लेकिन अभी मिलेगा। जितना है सिस्टम टचिंग जो चाहिए आपको इधर मिलेगा। आपको जो बीमार है, साउंड कमती हो गया, साउंड नहीं क्लियर आ रहा है, जितना है पूरा साउंड का फैसिलिटी इधर मिलेगा आपको, पूरा इधर कंट्रोल कीजिए। लेकिन आपको जाना किधर है, डेवलपर ऑप्शन देखिए। लेकिन ये ऐसा नहीं आता है, जब एंड्रॉइड में जाके 4 बार क्लिक करना होता है, बाद में आता है आपका। ये देखिए डिजेबल एब्सोल्युटली वॉल्यूम, आपका जितना वॉल्यूम है इधर ही कंट्रोल होता है। आप यहाँ से ऑफ कर सकता है, ऑन कर सकता है, जितना वॉल्यूम है आप इधर ही कंट्रोल कर सकता है। साउंड भी इतना ही है जितना पहले था, ये देख लीजिए। लेकिन अभी साउंड आ जाएगा, ये देख लीजिए। इसके अंदर जाओ, अभी रिंगटोन सिस्टम का जो चेक करो, इसमें जाओ, अभी सेटिंग्स में जाके रिंगटोन देखिए पहले जैसा ही है। अभी उसको ये देखिए क्लेम है ना, उसको हम गाना बजाएंगे। अभी देखा है ना, ये आ गया। दूसरा मैं ज़्यादा देगा नहीं, मतलब कॉपीराइट आ जाएगा। मैं दूसरा रिंगटोन दिखाएगा, ये देखिए ठीक है, 100% आ गया है। अभी गाना देखिए, एक वीडियो में डाल के दिखाता हूँ आपको। इसमें तो अभी वीडियो आएगा नहीं क्योंकि सिम कार्ड नहीं है, वाईफाई से कनेक्ट करना है। मतलब एक छोटा सा एक में दिखाएंगे, हाँ नहीं तो कॉपीराइट। ये देखिए देखा है ना,
तो दोस्तों वीडियो को अच्छा लगा तो एक लाइक और नीचे आपका प्रॉब्लम ज़रूर लिखना है दोस्तों, ये हम उम्मीद रखते हैं कि आप लिखेंगे। अभी हमारा जो मिशन था वो कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों कुछ लोग ऐसा होता है कि वो फॉल्ट होता है, वो फॉल्ट नहीं है दोस्तों। मैं जो दिखता है ये देखिए, मैं पूरा का पूरा टाइम ये काम करता हूँ। ये देखिए, ये मेरा काम करने का सेटअप है, ये देखिए। लेकिन ये मेरा हॉस्पिटल जैसा ही है, लेकिन मेरे को ये जब जब प्रॉब्लम आता है, ये देखिए Realme C35 है, ये कुछ और नहीं है। जो लोग सोचेंगे कि और है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि अंदर में क्या है, ये भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, अंदर में आपको सिस्टम में जाके देखना है कि C35 है कि नहीं है। C35 है, और इस C35 का ही वॉल्यूम का प्रॉब्लम आता है। ये देखिए C35 है, उसका ये वॉल्यूम का प्रॉब्लम आता है, दूसरा कुछ नहीं आता है। तो ये 4GB रैम होता है। वो नीचे देखिए मैं कितना काम कर रहा हूँ, ये देखिए मोबाइल का। और इधर देखिए पूरा का पूरा हार्डवेयर का काम चलता है मेरा। इधर जितना भी काम होता है ना, पूरा का पूरा हार्डवेयर का काम होता है। ये देखिए नीचे देखिए, डिस्प्ले हार्डवेयर, ये देखिए। तो ये वीडियो गलत नहीं है, तो आप लोग इसको फॉलो जरूर कर देना है दोस्तों। हमारा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना है, कभी कभी ऐसा अच्छा वीडियो आपके पास मैं लाते रहूँगी। वीडियो को थोड़ा सा आपका काम आए तो वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताना है क्या प्रॉब्लम चल रहा है आपको।